So what's up guys, my name is Subur Ashraf, you are watching Tech Tools YouTube channel। So guys, आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ HP का K500F गेमिंग कीबोर्ड, जो कि मैंने परचेज़ किया था अमेज़ोन से, और उसकी प्राइस मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। चलिए फिर शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग। ये कीबोर्ड जो आया है अमेज़ोन से, जो मैंने परचेज़ किया था HP का K500F गेमिंग कीबोर्ड। ये इसके कुछ स्पेक्स मैं आपको बताता हूँ। इसमें ये USB वायर्ड है। इसका स्टाइलिश डिज़ाइन है, बहुत अच्छा डिज़ाइन है इसका। थिक कीबोर्ड है, इसमें LED बैकलाइट है पूरी, और आपको इसको खोल के दिखाता हूँ अंदर से कैसा है। देखिए कीबोर्ड, इसमें आती है कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो हम कभी पढ़ते नहीं हैं। इसको हटा देते हैं, साइड कर देते हैं। इसका बॉक्स में साइड कर देता हूँ। अब कीबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है। ये पीछे एल्युमिनियम की बैकप्लेट लगी हुई है पूरी, और इसमें कलर्स हैं, काफ़ी अच्छे कलर्स हैं। मैं आपको अभी शो करूँगा इसको, और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। इसकी कीज़ भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, और इसमें बैक कीबोर्ड को थोड़ा आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, मैं इसको आपको एक बार लाइटनिंग दिखाता हूँ, उसकी लाइटनिंग कैसी है। बहुत अच्छी लाइटनिंग है इसकी। ठीक है, मैं आपको एक बार चला के दिखाता हूँ, शो करता हूँ लाइट। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छी लाइटनिंग आ रही है इसके अंदर। देखिए इसमें कीज़ में एकदम आपको साफ, अगर आपको रात में लिखना है या फिर नाइट में आपको कुछ चीज़ टाइप करनी है, कोडिंग वगैरह करनी है, तो आप इसे बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हो। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसमें 2 मोड्स आते हैं LED के, सो आप आपको कनेक्ट और कंट्रोल कर सकते हैं F9 FN की प्रेस करके और 1 प्रेस करके। इसमें ये लग जाएगा ब्रीथिंग मोड, जिससे कि लाइट ऑफ होंगी ऑन होंगी बार बार कंटिन्यूसली, और F9 FN की दबा के आप 1 प्रेस करेंगे उससे दोबारा, तो ये लग जाएगा बीटिंग मोड। इसके बाद आपको इसकी लाइट भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। सो FN की दबा के आपको पेज अप का बटन दबाओगे तो इसमें लाइटनिंग तेज़ होगी, और पेज डाउन का बटन दबाओगे तो इसकी लाइटनिंग कम हो जाएगी, ऑफ भी हो जाती है ऐसे। अगर आपको दोबारा ऑन करनी है तो पेज अप का बटन दबाएंगे, इसमें लाइटनिंग ब्राइटनेस अब बढ़ जाएगी। इसमें 2 स्टेप ब्राइटनेस आती है, 1 2, इससे ये फुल हो जाएगी पूरी। तो गाइज़ आप इसको परचेज़ कर सकते हैं अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट वगैरह से। इसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और आप स्टूडेंट हैं या फिर आप ऑफिस वर्क के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो इसको बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर सकते हैं। इससे आप कोडिंग कर सकते हैं और काफ़ी सारे काम भी कर सकते हैं इससे आप। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय। Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.